So, hello friends. In this today's lecture, we'll see microbiology career in food industry. Food industry में microbiologist के लिए क्या career होता है? Industries में job मिलने के बाद microbiologist का क्या role है? That we are going to see in this lecture. So here, first, what is meant by food microbiology? So this food microbiology, it is one of the important discipline of microbiology, or it is important branch of microbiology, and it relates to the public health. And it includes the study of microorganisms as well as their beneficial and harmful effects on the safety and quality of processed and raw foods. क्योंकि आपको सभी को पता है ये जो डिफरेंट टाइप्स के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर बेनिफिशियल एज वेल एज हार्मफुल एंड दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दे हैव अ इफेक्ट ऑन द सेफ्टी एंड क्वालिटी ऑफ प्रोसेस्ड एज वेल एज रॉ फूड्स क्योंकि प्रोसेस फूड्स में भी अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का कंटेमिनेशन हो गया या फिर रॉ फूड्स में भी अगर कंटेमिनेशन हो गया so that processed as well as raw foods get spoiled because of these microorganisms. So that's why this food microbiology, it includes the study of such beneficial as well as harmful microorganisms which have the effect on safety and quality of raw as well as processed foods. You also know that these microorganisms, they causes spoilage of foods. We always see in our homes or in our farms that microorganisms, they spoil foods as well as, that is, fruits as well as vegetables. And there are different types of microorganisms are also present in nature which are used to produce fermented food products. For example, cheese, beer, wine, bread, these are some few examples of fermented foods which are produced by different types of microorganisms. Actually, this is the beneficial role of microorganisms, that is to use these microorganisms for the production of fermented food products. On the other hand, these microorganisms, they causes different types of foodborne diseases. For example, botulism is there, salmonellosis is there, then staphylococcal food poisoning is there, and this is a harmful role of microorganisms. Now, so whatever that foodborne infections or intoxications are caused by different types of microorganisms, there are some factors which are responsible for these diseases. And these factors includes number one, inadequate cooking. अगर हमने यहाँ पे जो cooking करते हैं घर में या फिर kitchen में अगर वो properly नहीं किया है या फिर कोई hotels में if there is inadequate cooking so that microorganisms will be survived that foods. Then second factor is improper cleaning of utensils. जो भी utensils यहाँ पे kitchen में use किए जाते हैं या फिर hotels में use किए जाते हैं so if they are not properly clean so that is also the one factor then next one handling of foods by infected persons or carriers agar koi person infected hai ya koi worker infected hai ya fir particular disease ya bacteria pathogenic bacteria ka carrier hai and if such person is handling that particular foods then it can cause foodborne infections or foodborne intoxications next factor hai जो कि रिस्पॉन्सिबल है अलाउिंग मेनी हावर्स टू पास बिटवीन प्रिपरेशन एंड ईटिंग ऑफ फूड्स अगर हम ज़्यादा टाइम जाने देंगे प्रिपरेशन ऑफ फूड एंड ईटिंग ऑफ फूड्स में तो इन दिस फूड दैट बैक्टीरिया कैन ग्रो और दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैन ग्रो एंड इफ इट विल कंसिस्ट ऑफ दैट पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड इफ यू ईट सच फूड्स then we can suffer from foodborne infections or foodborne intoxications. Next factor is improper transportation from farm to market
और फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस। ये भी दूसरा एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है, अगर ट्रांसपोर्टेशन में इफ वी डू नॉट टेक केयर ऑफ दैट फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, सो दे कैन डैमेज्ड, एंड सच डैमेज्ड फूड्स और फ्रूट्स दे बिकम मोर ससेप्टेबल टू एंट्री ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। सो नेक्स्ट है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एसोसिएटेड विथ फूड्स एंड फूड इंडस्ट्री। फूड्स और फूड इंडस्ट्री में कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एसोसिएटेड है, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का यहाँ पे यूज किया जाता है। सो दिस इंक्लूड्स फूड बॉर्न पैथोजेंस, देन लेटर ऑन स्पॉयलेज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। नेक्स्ट है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विच आर एक्चुअली इन्वॉल्व इन प्रोडक्शन ऑफ फर्मेंटेड फूड्स। सो वन बाय वन वी आर गोइंग टू सी हियर। द फर्स्ट वन इज फूड बॉर्न पैथोजेंस। सो दिस फूड बॉर्न पैथोजेंस इज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर फूड बॉर्न इन्फेक्शंस एंड इंटॉक्सिकेशंस, एंड दिस इंक्लूड्स बैक्टीरिया, वायरसेस, पैरासाइट्स एंड मोल्ड्स। सो अगेन दिस आर द फर्स्ट टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, दैट इज बैक्टीरिया। सो दिस इज सी दिस टेबल नेम ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, एंड हियर साल्मोनेला टाइफी एंड साल्मोनेला पैरा टाइफी, एंड द डिसीज कॉज बाय दिस टू बैक्टीरिया इज टाइफाइड एंड पैरा टाइफाइड फीवर। नेक्स्ट वन स्टैफेलोकोकस ऑरियस, इट कॉजेस स्टैफेलोकोकल फूड पॉइजनिंग। नेक्स्ट वन इशिरिशाई कोलाय, इट कॉजेस गैस्ट्रो एंटेरिटिस। द नेक्स्ट बैक्टीरिया इज शिगेला, विच कॉजेस द फूड बॉर्न डिसीज नोन एज शिगेलोसिस। द नेक्स्ट माइक बैक्टीरिया इज हियर क्लॉस्ट्रिडियम बॉटुलिनम, एंड इट कॉजेस द फूड बॉर्न डिसीज नोन एज बॉटुलिज्म। सो दिस इज अबाउट द बैक्टीरिया एंड द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया एंड द नेम ऑफ डिसीजेस और फूड बॉर्न डिसीजेस कॉज बाय दिस बैक्टीरिया। सेकेंड टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दी डिसीजेस, दीज आर पैरासाइट्स, एंड दिस इंक्लूड्स एंटामीबा हिस्टोलाइटिका, इट कॉजेस डायरिया, देन ट्राइकेनेला स्पायरलिस, इट कॉजेस फेब्राइल इलनेस, देन टेनिया सोलियम एंड टेनिया साइजिनेटा, इट कॉजेस सिस्टिसरकोसिस, देन रोटा वायरसेस, दीज आर द टाइप ऑफ वायरसेस विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर फूड बॉर्न डिसीजेस। रोटा वायरसेस इट ऑल्सो कॉजेस गैस्ट्रो एंटेरिटिस, एंड दिस वायरसेस दे कॉजेस गैस्ट्रो एंटेरिटिस। सो द नेक्स्ट वन डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पॉयलेज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड स्पॉयलेज इज कॉज बाय दैट बैक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो यहाँ पे बैक्टीरिया जो है लैक्टोबैसिलस है, प्रोटीज है, यानी इनकी वजह से जो स्पॉयलेज फूड्स में होता है दैट इज फॉर्मेशन ऑफ गैस। देन सीडोमोनास सीरेशिया एंड माइक्रोकॉकस, इट कॉजेस लाइपोलाइसिस ऑफ दी फूड्स। देन सीरेशिया इट कॉजेस रेड पिगमेंटेशन, देन लैक्टोबैसिलस इट कॉजेस लैक्टिक एसिड प्रोडक्शन, देन ल्यूकोनोस्टॉक इट ऑल्सो कॉजेस लैक्टिक एसिड प्रोडक्शन। सो दीज आर दी बैक्टीरिया विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर स्पॉयलेज ऑफ फूड्स। देन अनदर वन इंक्लूड्स मोल्ड्स, फॉर एग्जाम्पल हियर एस्परजिलस, इट प्रोड्यूसेस एफ्लाटॉक्सिन, ऑक्रेटॉक्सिन एंड पैटिलिन। सो ऑल दीज आर दी टॉक्सिन्स प्रोड्यूस बाय दिस एस्परजिलस, विच इज वन टाइप ऑफ मोल्ड। सो नेक्स्ट वन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व इन प्रोडक्शन ऑफ फर्मेंटेड फूड्स। सो वन इज हियर बैक्टीरिया, एंड द नेम ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज और बैक्टीरिया इज ल्यूकोनोस्टॉक मेसेंटेरॉइड्स। इट इज यूज्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फर्मेंटेड फूड प्रोडक्ट कॉल्ड एज डोसा। देन सेकंड वन लैक्टोबैसिलस, लैक्टोकॉकस एंड बायफिडोबैक्टीरियम, दीज आर यूज फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फर्मेंटेड मिल्क प्रोडक्ट्स। देन सेकंड टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज हियर ईस्ट, एंड द नेम ऑफ दैट ईस्ट इज सैक्योरोमाइसिस सर्वेसी, विच इज यूज टू प्रोड्यूस ब्रेड, देन डिफरेंट टाइप्स ऑफ बेकरी प्रोडक्ट्स, बियर एंड वाइन। देन नेक्स्ट टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज मोल्ड्स, एंड द नेम ऑफ दीज मोल्ड्स आर पेनिसिलियम रॉकीफोर्टी, विच इज यूज टू प्रोड्यूस चीज। सेकेंड टाइप इज एस्परजिलस ओराइजी, विच इज यूज टू प्रोड्यूस सोया सॉस।
So next point is here, very important. What is the actual role of this microbiologist in food industry? अगर आपका टारगेट है कि चलो मुझे एमएससी माइक्रोबायोलॉजी कंप्लीट करने के बाद फूड इंडस्ट्री में जॉब करना है, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि फूड इंडस्ट्री में अगर मुझे जॉब मिल गई तो वहाँ पे मुझे क्या क्या करना पड़ेगा. सो यू मस्ट नो ऑल दीज थिंग्स. सो दैट्स वाई वी आर गोइंग टू सी हियर वॉट इज द एक्चुअल रोल ऑफ दिस माइक्रोबायोलॉजिस्ट इन फूड इंडस्ट्री. सो दिस माइक्रोबायोलॉजिस्ट दे प्लेस द इम्पॉर्टेंट ड्यूटीज इन एनी फूड इंडस्ट्री. For example, they perform test to check contamination of food by fungi and bacteria. Second duty of microbiologist is they suggest different preservation methods for the preservation of foods so that the shelf life of that foods can be increased. Next one, they check different parameters required for the improvement of quality of food. Next one, they perform microbiological test on raw as well as finished for food products. Then next one, microbiological testing of workers hand swabs with and without gloves. ये भी important है क्योंकि that workers they must be disease free, they do not suffering from any type of disease or they are not carriers. So that's why it is very essential to check the workers' hands as well as by taking the swabs with as well as without gloves. And microbiologist also takes the machine swabs according to the weekly plan for each machine in that particular food industry. Now the next point is here, microbiological tests which are performed by microbiologist. अभी फूड इंडस्ट्री में माइक्रोबायोलॉजिस्ट कौन से टेस्ट वहाँ पे करते हैं, दैट वी आर गोइंग टू सी हियर. आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल बट जस्ट कीप इन माइंड दैट व्हेन यू आर स्टडिंग यूर बीएससी और एमएससी माइक्रोबायोलॉजी यू मस्ट नो ऑल ऑफ दिस टेस्ट बिकॉज व्हेन यू विल गेट अ जॉब इन एनी फूड इंडस्ट्री यू हैव टू परफॉर्म ऑल दिस टेस्ट. सो वन इज सरफेस सैम्पलिंग विच इंक्लूड्स स्वैबिंग, देन कॉन्टैक्ट प्लेट्स, ऑक्सीजन मेथड. Second type of methods are here, that is, these are the methods for determination of total microbial counts, and it includes standard plate count, then most probable number, then membrane filtration method which includes direct microscopic count or which is called as DMC, and includes the DEFT, that is nothing but direct epifluorescent filter technique. Next one is membrane is placed on agar plate and incubated, and the next test is dye reduction test. Then later on there are another microbiological tests which are performed by microbiologists, and that includes molecular methods to detect microorganisms or their metabolic products, and that includes oligonucleotide DNA probes, then PCR or polymerase chain reaction, then enzyme linked immunosorbent assay or ELISA, and next one is the immunoprecipitation. So these are the different types of methods which are performed by microbiologist in any food industry. So when you will study this microbiology at your graduation or post graduation level, you must know all of these tests, their procedure. So keep in mind that, because these are very important to secure a job इन एनी फूड इंडस्ट्री. तो अगर आपको ये लेक्चर समझ में आ गया, पसंद आ गया, तो लाइक करिए एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू वेरी मच.